एक सुंदर जंगल था जहां नदियां गीत गाती थी और पेड़ हवा में झूमते थे। वहां कई जानवर रहते थे। उन्हीं में से एक था एक मोर जिसका नाम रंगो था। रंगो को अपने चमकते रंग बिरंगे पंखों पर बहुत घमंड था। हर सुबह वो अपने पंख फैलाकर नाचता और दूसरे जानवरों को दिखाता। खरगोश, हिरण और तोते उसकी सुंदरता की तारीफ करते, लेकिन उसका हर समय घमंड करना सबको खलने लगा था। वो अक्सर कहता, देखो मुझे, इस जंगल में मुझसे सुंदर कोई नहीं है। एक दिन जब रंगो नदी के किनारे नाच रहा था, उसने देखा कि कवि नाम का एक बूढ़ा कछुआ धीरे धीरे चल रहा था। रंगो हंसते हुए बोला, अरे कवि, तुम कितने सुस्त और बेरंग हो। क्या तुम्हें कभी मेरी तरह सुंदर बनने का मन नहीं करता? कछुआ मुस्कुराया और बोला, रंगो, सुंदरता एक दिन फीकी पड़ जाती है, लेकिन विनम्रता और अच्छाई हमेशा साथ रहती है। रंगो ने उसकी बात को मजाक में उड़ाया और वहां से चला गया। कुछ दिन बाद घने बादल छा गए। जंगल में एक भयानक तूफान आया। तेज बारिश से नदी उफान पर आ गई और बाढ़ आ गई। सभी जानवर ऊंचे स्थानों की ओर भागने लगे। रंगो उड़ने की कोशिश करता रहा, लेकिन उसके पंख भीग गए और भारी हो गए। वो उड़ नहीं सका। वो एक चट्टान पर फंस गया और मदद के लिए चिल्लाने लगा। तभी कवि कछुआ एक मजबूत लकड़ी के लट्ठे पर तैरता हुआ आया। उसने बिना कुछ कहे रंगो को चढ़ने में मदद की और धीरे धीरे उसे सुरक्षित स्थान तक पहुंचाया। शर्मिंदा रंगो ने कहा, कवि, धन्यवाद। मुझे तुम पर हंसना नहीं चाहिए था। कछुआ मुस्कुराया और बोला, कभी कभी तूफान सिर्फ धरती को नहीं, दिलों को भी साफ कर देते हैं। उस दिन के बाद रंगो ने घमंड करना छोड़ दिया और विनम्र बन गया। अब जानवर उसकी सुंदरता नहीं, बल्कि उसकी मित्रता और सादगी के कारण उसे पसंद करने लगे। धन्यवाद दोस्तों। फिर मिलते दूसरी कहानी में। लाइक करना, सब्सक्राइब करना ना भूलना, बेल आइकन दबाना।